चल पड़ी है। ये जर्क आपने महसूस किया होगा, ये कि ऑटो स्टैंडर्ड का मीरा वाले इंजन पे आता ही, आप सब भाइयों को मालूम ही इतना। ठीक है, ये तो तीसरा गियर शिफ्ट हो गया, चौथा गियर शिफ्ट होना बाकी है। गाड़ी हम बिल्कुल सॉफ्ट एक्सीलेटर से चला रहे हैं, कोई प्रेसिंग नहीं है हमारा। स्पीडोमीटर वाला कांटा थोड़ा सा जर्क कर रहा है इसका, आप देख रहे हैं। इसकी केबल हम चेंज कर देंगे। गाड़ी को अब हम चाय देना शुरू कर देते हैं। चौथे गियर में शिफ्ट हो चुका है गाड़ी का हिस्सा। शाम ऑटोमेटिक वर्कशॉप कराची से आप देखिए, गाड़ी के अंदर खटपट की काफ़ी आपको आवाज़ें महसूस हो रही होंगी। आपको पता है काफ़ी पुराना मॉडल है। इंजन से रिलेटेड अलहमदिल्ला कोई प्रॉब्लम, कोई साउंड, कोई वाइब्रेशन नहीं महसूस हो रही आपको। देख लीजिए माशाल्लाह, गाड़ी बिल्कुल हल्के एक्सीलेटर के साथ टाइमली प्रॉपरली गियर शिफ्टिंग कर रही है। आप बिल्कुल इजीली इसको शहर के अंदर ड्राइव कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो कस्टमर ने AC ऑन नहीं किया, हम फाइनली कस्टमर इस पर AC भी ऑन करेंगे। जब AC ऑन करेंगे तो AC भी इसका कार्ड से ऑपरेटेड होगा। अलहमदिल्ला AC के RPM भी बढ़ेंगे तो किसी भी किस्म का AC का लोड भी नहीं आएगा इंजन में। फ्यूल भी थोड़ा सा बिल्कुल कम होगा, क्योंकि AC भी इंजन से ही चलता है, इसका इलेक्ट्रिक ऐसे होता नहीं है। लेकिन गाड़ी माशाल्लाह आप देख लें, बिल्कुल एक ओरिजिनल ऑटो की तरह ही परफॉर्मेंस देगी। सामा ऑटोमोटिव वर्कशॉप कराची से आपको एक ही दरवाजे के नीचे तमाम इलेक्ट्रिकल काम, तमाम मैकेनिकल काम, ईच एंड एवरीथिंग, एक्सल का काम, सलेंसर का काम हमारे यहाँ से, मतलब हमारी वर्कशॉप से आपको होकर मिलेंगे। जब आप गाड़ी चलाएंगे बस आप चाबी हमें मैनुअल की देंगे और चाबी आप ऑटो की देंगे, बस फिर